तो हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका गेमिंग फॉर यू में। तो आज हम करने वाले हैं पीसी बिल्ड 10,000 रुपीज़ यानी कि 10,000 रुपये का पीसी बिल्ड करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का बिल्ड। तो आज हम करने वाले हैं अनाउंस हमारे नेक्स्ट वीडियो के गिव अवे का। आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पर लिंक दे दिए हुए हैं। आज हम उसका गिव अवे करने वाले हैं और विनर का नाम अनाउंस करने वाले हैं। तो देखते रहिए इस वीडियो को एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पीसी बिल्ड। तो सबसे पहले आता है प्रोसेसर। तो प्रोसेसर हमने लिया है इंटेल की तरफ से इंटेल कोर 2 क्वाड Q9 400। ये 1300 मेगाहर्ट्ज़ पे चलने वाला प्रोसेसर है। इसमें LGA 775 चिपसेट लगता है। काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर इंटेल का। और इसकी प्राइस की बात करें तो यह तकरीबन आपको 1600 रुपये में ऑफलाइन या ऑनलाइन कहीं भी देखने को मिल जाएगा। तो अब नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो हमारा मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड में हमने लिया है जेब्रोनिक के साइड से। तो जेब्रोनिक जेब G41 काफ़ी बढ़िया मदरबोर्ड है, क्योंकि ये मदरबोर्ड मैं खुद यूज़ करता हूँ। ये DDR3 रैम शॉर्ट वाला मदरबोर्ड आता है। इसमें आप DDR3 रैम लगा सकते हैं और उससे कम भी लगा सकते हैं। काफ़ी बढ़िया मदरबोर्ड है। और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो तकरीबन आपको ये 2500 से 2600 तक मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे दी है सारे पार्ट्स की। आप कहीं भी जाके ख़रीद सकते हैं, ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों प्राइस सेम ही रहने वाली हैं। तो नेक्स्ट है हमारा CPU कूलर, जो इस प्रोसेसर के साथ नहीं आता है, इसलिए हमें अलग से लेना पड़ेगा। तो CPU कूलर में भी हमने जेब्रोनिक के साइड से लिया है। जेब्रोनिक CPU कूलिंग फ़ैन फॉर LGA 775, इसलिए ये मदरबोर्ड के लिए ये CPU फ़ैन बना हुआ है। CPU फ़ैन काफ़ी बढ़िया है। ये ऑफलाइन आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा, कुछ जगह देखने को मिलेगा। इसलिए आप मैं बताना चाहूँगा कि आप इसे ऑनलाइन ख़रीदना ज़्यादा पसंद करें। और इसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे दिया। और इसकी प्राइस की बात करिए तो ये 250 रुपये के तकरीब आजू बाजू मिल जाएगा। तो अब है हमारी रैम। तो रैम ने हमने ली है DolGX की 4GB DDR3 1600 मेगाहर्ट्ज़ पर चलने वाली रैम। काफ़ी बढ़िया रैम है। और इसकी प्राइस की बात करें तो तकरीबन आपको यह 2500 रुपये की मिल जाएगी, ऑनलाइन या ऑफलाइन आप कहीं भी जाके ख़रीद सकते हैं। काफ़ी बढ़िया रैम है, DDR3 रैम है और ये 1600 मेगाहर्ट्ज़ पे चलती है। तो नेक्स्ट है वो है हमारा हार्ड ड्राइव। तो हार्ड ड्राइव में हमने ली है सीगेट की 500 GB की SATA डेस्कटॉप हार्ड ड्राइव। काफ़ी बढ़िया हार्ड ड्राइव है, क्योंकि ये हार्ड ड्राइव मैं खुद यूज़ करता हूँ, इसलिए मुझे मालूम है। और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये हार्ड ड्राइव आपको तकरीबन मिल जाएगी 1800 रुपये की, ऑनलाइन या ऑफलाइन आप कहीं पे जाके परचेस कर सकते हैं। पार्ट है हमारा है वो ग्राफिक कार्ड। तो ग्राफिक कार्ड में मैंने लिया है गीगाबाइट की साइड से। तो ग्राफिक कार्ड में मैंने लिया है गीगाबाइट GeForce GT 710 1GB DDR3 ग्राफिक कार्ड है। काफ़ी बढ़िया ग्राफिक कार्ड है। ये ग्राफिक कार्ड मैं खुद यूज़ करता हूँ, इसलिए मुझे पता है। और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये आपको 2600 या 2700 रुपये के अंडर में मिल जाएगा, ऑफलाइन या ऑनलाइन। और इस ग्राफिक कार्ड में आपको एक फ़ैन देखने को मिल जाएगा। ग्राफिक इनसाइड ही फ़ैन है, आपको कोई अलग से फ़ैन ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे पार्ट्स की लिंक दे दी है, आप वहाँ से जाके ख़रीद सकते हैं। तो नेक्स्ट है वो हमारा है कैबिनेट और SMPS। तो कैबिनेट और SMPS मैंने लिया है जेब्रोनिक के साइड से। जो कैबिनेट है वो है ZEB 552B बॉय कैबिनेट। ये काफ़ी बढ़िया कैबिनेट है। और इसके साथ आपको 450 वोट का SMPS यानी कि पावर सप्लाई आपको इसके साथ इनसाइड ही फ्री देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कैबिनेट काफ़ी बढ़िया गेमिंग कैबिनेट लग रहा है। और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये 1700 रुपये में आपको कैबिनेट और SMPS दोनों मिल जाएगा। और मैं चाहूँगा कि आप इसमें एक 80 mm का फ़ैन लगा ले, तो आपके कंप्यूटर की परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहेगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे दी हुई है। और आप MI बैंड की
अनबॉक्सिंग नहीं देखी है तो वो भी आई बटन पे मिल जाएगी। और आपने हमारे Redmi 5A की अनबॉक्सिंग नहीं देखी है वो भी आपको आई बटन पे देखने को मिल जाएगी। और आज का हमारा नेक्स्ट वीडियो का जो हमारा गिव अवे विनर है उसका नाम मैं लेना चाहूँगा। उसका नाम है वो है शारण्या अक्षय, जो हमारे गिव अवे विनर है। तो डिस्क्रिप्शन में शारण्या अक्षय जी, मैंने डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल एड्रेस दे दिया है, आप मुझे वहीं से कांटेक्ट कर सकते हैं। MI बैंड में आपको पहुंचाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो हमारे विनर है शारण्या अक्षय जी, उनको बहुत बहुत बधाई हो। तो आज को वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आपको ये वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए गेमिंग फॉर यू को और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले PC रिव्यूज और PC बिल्ड्स देखने के लिए।